एक बार एक सुंदर मोर था जो अपनी रंग बिरंगी पूंछ पर बहुत घमंड करता था। वह हर दिन झील के किनारे नाचता और कहता, देखो, मैं सबसे खूबसूरत हूं। एक दिन एक बूढ़ा कौवा आया और बोला, मित्र, घमंड मत करो। तुम्हारी पूंछ तो प्रकृति की देन है, तुम्हारे अंदर की खूबसूरती नहीं। मोर हंसा, लेकिन अगले दिन एक तूफान आया। उसकी पूंछ टूट गई। अब वह दुखी होकर बैठा रहा। कौवा वापस आया और कहा, अब समझे, असली खूबसूरती दिल में होती है। मोर ने सीख ली और अब वह विनम्र हो गया।